छत्तीसगढ़ के शक्ति जिले का एक खूबसूरत गांव रैनखोल हरी भरी पहाड़ियों और घने जंगलों से घिरा है और लुभावने दृश्य प्रस्तुत करता है जो यहां आने वाले सभी लोगों को मंत्रमुग्ध कर देते हैं। गांव के भीतर स्थित रैनखोल जलप्रपात अद्भुत आकर्षण है जो दूर दूर से पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। रेनखोल का आकर्षण खास तौर पर मानसून के मौसम में निखर कर आता है।